الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. دي عالية بس जी आवाज आ रही है? लेकिन आवाज नहीं आ रही। الحمد لله رب العالمين، तो आवाज मुश्किल नहीं, आवाज आ रही है। ठीक है। आपके मोबाइल में कुछ प्रॉब्लम आता है? हाँ, आवाज आ रही है। الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. قال الله تعالى في كلامه المجيد والفرقان الحميد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا. محترم سامعين وسامعات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم ناظرین، آج کے اس درس کا عنوان ہے والدین سے حسن سلوک، یعنی بر الوالدین، والدین کے ساتھ حسن سلوک. اور آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ اسلام میں والدین سے حسن سلوک کی شدید تاکید کی گئی ہے، اور ان سے بدسلوکی کرنے سے منع کیا گیا ہے. اور اولاد پر والدین کا حق اتنا بڑا ہے کہ اللہ تعالی نے اپنے حق کے ساتھ والدین کے حق کو بیان کیا ہے، اور اس نے والدین کے حق کو باقی تمام حقوق العباد کہیں، یا تمام حقوق پر ترجیح دی ہے. اسی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی والدین کے نافرمانی کرنے اور انہیں اذیت پہنچانے اور کبیرہ گناہ کے اندر اس کو شامل کیا ہے. تو محترم دوست اور بھائیو، آئیے سب سے پہلے یہ دیکھتے ہیں کہ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے والدین کے متعلق کیا حکم دیا ہے، اور ان کے حقوق کی ادائیگی اور ان سے اچھا برتاؤ کرنے کی کس قدر شدید تاکید کی ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں کئی مقامات پر والدین سے اچھا برتاؤ کرنے کا حکم دیا ہے. اس بارے میں چند ایک آیات آپ حضرات کے سامنے میں بیان کروں گا. سماعت فرمائیں. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، وَاعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا، سورہ نساء سورہ نمبر 4 آیت نمبر 36. یعنی اور اللہ تعالیٰ کی عبادت کرو اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ بناؤ، اور والدین سے اچھا برتاؤ کرو. اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلے اپنا حق ذکر فرمایا ہے، اور وہ ہے صرف اسی کی عبادت اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ بنانا. اس کے بعد والدین کا حق ذکر فرمایا، اور وہ ہے ان سے اچھا برتاؤ، اچھا سلوک. پھر اس بارے میں، پھر اس کے بعد رشتہ داروں، یتیموں، مسکینوں اور مسافروں، پڑوسیوں
वगैरह का हक जिक्र फरमाया है। मोहतरम दोस्तों भाइयों, ये इस बात की दलील है कि अल्लाह ताला के हक के बाद सबसे अहम हक वालदैन का हक है, माँ बाप का हक है, और हुकूकुल इबाद में सबसे मुकद्दम हक माँ बाप का है। अल्लाह ताला दूसरे मुकाम पर इरशाद फरमाते हैं, कुल तआलु अतलु मा हर्रमा रब्बुकुम अलैकुम अल्ला तुशरिकू बिही शैयं व बिल वालिदैन इहसाना। सूरह अनआम सूरह नंबर 6 आयत नंबर 151 फरमाते हैं अल्लाह ताला, आप उनसे कहिए कि आओ मैं तुम्हें पढ़कर सुनाऊं कि तुम्हारे रब ने तुम पर क्या कुछ हराम किया है, और वह ये बातें हैं कि उसके साथ किसी को शरीक ना बनाओ और एक वालदैन से अच्छा सलूक करो। यानी इस आयत में अल्लाह फरमाते हैं, बल्कि अल्लाह ताला ने मुहर्रमात का जिक्र किया है और उनमें सबसे पहले शिर्क को हराम करार दिया है, फिर वालदैन से हुस्न सलूक का हुक्म देकर उनकी नाफरमानी करने और उन्हें अजियत पहुंचाने को भी हराम करार दिया है। तो इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि वालदैन से बदसलूकी करना अल्लाह ताला के यहाँ कितना बड़ा संगीन जुर्म है। मोहतरम दोस्तों भाइयों, इसी तरह अल्लाह ताला तीसरे मुकाम पर इरशाद फरमाते हैं, वक़ादा रब्बुका अल्ला तअबुदु इल्ला इय्याहु वबिल वालिदैनि इहसाना इम्मा यबलुगन्न इंदका अल-किबर अहदुहुमा औ किलाहुमा फला तक़ुल लहुमा उफ्फ़ वला तन्हरहुमा वक़ुल लहुमा क़ौलन करीमा واخفض لهما جناح الذل من الرحمه وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا। سورة الاسراء سورة نمبر 17 آیت نمبر 23 اور 24 میں اللہ فرماتے ہیں کہ آپ کے رب نے فیصلہ کر دیا ہے, آپ کے رب نے فیصلہ کر دیا ہے کہ تم اس کے علاوہ اور کسی کی عبادت نہ کرو اور والدین کے ساتھ بہتر سلوک کرو, اچھا سلوک کرو, اگر ان میں سے کوئی ایک या दोनों तुम्हारे सामने बुढ़ापे की उम्र को पहुंच गए हों तो उन्हें उफ तक न कहो और ना ही उन्हें झिड़को, और उनसे एहतराम के साथ बात करो और उन पर रहम करते हुए इनकिसारी के साथ उनके सामने झुक कर रहो और उनके हक में दुआ किया करो कि ए मेरे रब उन पर रहम फरमा जैसा कि उन्होंने रहमत और शफ़क़त के साथ बचपन में मुझे पाला पोसा था। मोहतरम नाज़रीन किराम, अल्लाह ताला की इस फरमान में मुतअद्दद बातें इंतहाई तवज्जो के काबिल हैं। पहली ये कि यहाँ भी अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अपने हक के बाद फौरन बाद वालदैन का हक जिक्र फरमाया। उसकी वजह यह है कि जिस तरह सबका माबूद एक है, उसी तरह हर इंसान के माँ बाप एक ही होते हैं, और ये एक बड़ी मुनासिबत है कि वालदैन को खालिक हकीकी के साथ, इसीलिए अल्लाह ताला ने वालदैन के हुकूक को अपने हक के साथ मिलाकर जिक्र फरमाया है। जबकि मौलाना अब्दुर्रहमान केनानी रहमतुल्लाह अलैह उसकी तौजीह बयान करते हुए कहते हैं, कुरान करीम में अल्लाह ताला ने अपने जिक्र के साथ मुत्तसिलन यानी मिला करके ही वालदैन से बेहतर सलूक करने का जिक्र क्यों फरमाया है। उसकी वजह यह है कि हर चीज़ का परवरदिगार तो रब कायनात है, जिसने ज़मीन से ज़मीन बनाई, आसमान बनाई, हवा पानी बनाए, सूरज और चाँद वगैरह पैदा किए, फिर बारिश बरसाई, फिर इंसान की सारी ज़रूरियात ज़िंदगी ज़मीन से वाबस्ता कर दी, फिर उसके बाद इंसान की परवरिश का ज़ाहरी सबब वालदैन उसके वालदैन को बनाया। और ये तो जाहिर है कि जिस कदर मुश्किल से इंसान का बच्चा पलता है, इंसान का बच्चा पलता है, किसी जानवर का बच्चा उतनी मुश्किल से नहीं पलता है। माँ रातों रात रातों को जाग जाग कर अपने बच्चे के आराम पर अपना आराम कुर्बान करती है, और बाप बच्चा और उसकी माँ दोनों के अखराजात बर्दाश्त करता है, फिर उसकी तरबियत में पूरा ताउन करता है, तब जाकर इंसान का बच्चा बड़ा होता है। और हकीकत है कि अगर अल्लाह ताला ने वालदैन के दिल में अपनी औलाद के लिए बेपनाह मोहब्बत और ईसार का जज्बा ना रख दिया होता तो इंसान के बच्चे का कि कभी कभी तरबियत ही ना होती। अब अगर इंसान अपने वालदैन के को बुढ़ापे की हालत में बेयारो मददगार छोड़ दे, अकेला छोड़ दे और उनकी तरफ मुतवज्जे ना करे, तवज्जो ना करे, मुतवज्जे ना हो, या उनसे गुस्ताखी से पेश आए, तो उससे ज्यादा बेइंसाफी और जुल्म और क्या हो सकता है। मोहतरम दोस्तों भाइयों, दूसरी ये कि अल्लाह ताला ने वालदैन से हुस्न सलूक करने का हुक्म देने के बाद
फरमाया कि वह दोनों या उनमें से कोई एक जब बुढ़ापे की उम्र को पहुंच जाए तो तुम उनके हक में पांच बातों की पाबंदी करना। और वह पांच बातें ये हैं, क्या हैं? पहले ये कि तुम उन्हें उफ तक नहीं कहना, तुम्हें वालदैन की शान में कोई चीज खटक रही हो तो उफ तक भी नहीं कहना है। तुम्हारे वालदा ने अगर कोई चीज कह दिया करने के लिए, तुमने किया। दूसरी बात का हुक्म दिया, तुमने किया। तीसरी बात का हुक्म दिया, तुम थक गए हो और थकान की वजह से तुम के काम करना पड़ेगा। तो यहां भी उलमा कहते हैं कि तुम उसकी वजह से, थकान की वजह से भी उफ तक नहीं कह सकते। दूसरी ये कि तुमने उन्हें झिड़कना भी नहीं है, और ये इसलिए कि वालदेन का मिजाज बुढ़ापे की वजह से आमतौर पर चिड़चिड़ा सा हो जाता है, वो चिड़ने लगते हैं बुढ़ापे की उम्र में, और उनकी किसी बात पर औलाद को गुस्सा भी आता है। तो औलाद को ताकीद किया की गई है कि वालदेन की बातें बर्दाश्त करें और उनके सामने उल्टी सीधी बातें ना करें, और ना उन्हें झिड़के और ना ही उन्हें डांट डपट करे, यानी डांटे डपटे। और इसी आयत में तीसरी बात यह बताई गई है कि वालदेन से बात करो तो अदब एहतराम को मलहूज़ खातिर रखते हुए उनसे बात करो। चौथी ये कि वालदेन पर रहम और तरस खाते हुए उनके सामने आजिज़ी व इंकसारी के साथ झुक कर रहो। और इसी आयत में अल्लाह ने फरमाया कि उनके साथ तुम झुक करके रहो, और आखिर में फरमाया अल्लाह ताला ने कि तुम उनके लिए दुआ किया करो। क्या दुआ करना है? कि ऐ मेरे रब, जिस तरह मेरे वालदैन ने मुझे बचपने की हालत में बड़े ही मोहब्बत और शफकत की के साथ मुझे पाला पोसा, ऐ अल्लाह, ऐ रहमो करम करने वाले मालिक, तू मेरे माँ बाप पर उसी तरह से इनके बुढ़ापे की उम्र में इनके ऊपर रहम फरमा। मोहतरम दोस्तों और भाइयों, खुलासा यह है कि इस आयत करीमा में अल्लाह ताला ने वालदैन के बारे में पांच अहकामात दिए हैं जिनकी पाबंदी करना हर मुसलमान पर लाजिम है। और अल्लाह रब्बुल इज्जत ने चौथे मुकाम पर फरमाया, ووصينا الانسان بوالديه وحملته امه وحنا ولا وحن وفصاله في عامين ان اشكر لي ولوالديك الي المصير وان جاهداك على ان تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من اناب الي ثم الي مرجعكم فانبئكم بما كنتم تعملون। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि हमने इंसान को उसके माँ बाप के मुतालिक अच्छे सलूक की नसीहत की है, जैसा कि आपने आगे की चार आयतों में समाज फरमाई। फरमाते हैं अल्लाह ताला, हमने इंसान को उसके माँ बाप के मुतालिक अच्छे सलूक की नसीहत की है। उसकी माँ ने दुख पर दुख उठाकर उसे हमल में रखा और उसकी दूध छुड़ाई, और दो बरस में है तो मेरी और कि तू मेरी और अपने माँ बाप की शुक्रगुजारी, अल्लाह फरमाते हैं कि तुम मेरी भी शुक्रगुजारी कर और अपने वालदेन की भी शुक्रगुजारी कर। तुम सबको मेरी ही तरफ लौट कर आना है, और अगर वह दोनों तुझ पर इस बात का दबाव डालें कि तू मेरे साथ शरीक करे इसका तुझे इल्म ना हो तो तू उनका कहना ना मानना। शिर्क में वालदेन की बातें नहीं माननी है। हाँ, दुनिया में उनके साथ अच्छी गुजर बसर करना और उसकी राह पर चलना जो मेरी तरफ झुका हुआ हो। तुम्हारा सबका लौटना मेरी ही तरफ है, तुम जो कुछ करते हो उससे फिर मैं तुम्हें खबरदार करूंगा। मोहतरम दोस्तों भाई, इन आयात में इंसान को ताकीदन हुक्म दिया गया है कि वह अल्लाह ताला का और वालदेन का शुक्रगुजार हो, और ये शुक्रगुजारी उसका हक अदा करने से, उनकी खिदमत करने से, उनसे अच्छा बर्ताव करने से ही हो सकती है। और यहाँ भी अल्लाह ताला ने अपने शुक्र के साथ वालदेन का शुक्र बजा लाने का हुक्म दिया है। तो इस बात की दलील है कि जिस तरह अल्लाह ताला की बेशुमार नेमतों पर उसका शुक्र अदा करना जरूरी है, उसी तरह औलाद पर वालदैन के हसानात की बिना पर उनका शुक्र बजा लाना भी लाजमी अम्र है। नीज इन आयात में वालदैन से सुलूक, हुस्ने सुलूक की तलकीन के साथ साथ इस बात की वजाहत भी कर दी गई है कि अगर वालदैन शिर्क करने का, कुफ्र करने का, अल्लाह ताला के शान में गुस्ताखी करने का हुक्म दें तो उनकी नाफरमानी भी की जा सकती है। इसलिए हाँ, इसके बारे में अल्लाह से फरमाते हैं, ला ताअता लियहदिन फी मासियतिल्लाह, अल्लाह ताला की नाफरमानी में किसी की अतात नहीं, किसी की अतात नहीं,
इन्नमा अत्ताअतु फिल मारूफ, नेकी और भलाई में अतात करना जरूरी है। तो वालदैन अगर आपको शिर्क करने की बात कहें, अल्लाह ताला के साथ किसी चीज को जोड़ने की बात कहें उसकी इबादत में, या उसके साथ किसी को शरीक बनाने का हुक्म दे, तो कुफ्र और शिर्क और फिर बुराई के अंदर बिल्कुल उनकी बात नहीं मानी जाएगी, यह हराम है। लिहाजा अल्लाह ताला की मासियत में वालदैन की नाफरमानी तो नहीं होगी, अलबत्ता दुनिया में उनसे फिर भी अच्छा सलूक रखना होगा, हत्ता कि अगर वालदैन काफिर भी हों, मुशरिक भी हों, तो तब भी उनसे अच्छा बर्ताव करना होगा और उनकी खिदमत करनी ज़रूरी है। हज़रत असमा बिन्त अबी बकर रज़ियल्लाहु अन्हा फरमाती हैं, बयान करती हैं कि मेरी माँ अहद कुरैश यानी सुलह हुदैबिया में मुशरिका थी, उस वक्त वो काफिर थी। कहती हैं कि मेरी माँ मेरे पास उस वक्त आई तो मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज की कि मेरे पास मेरी माँ आई है, वह कुफ्र में या मेरे माल में रगबत रखती है, तो क्या मैं उसके साथ सिले रहमी करूँ? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, हाँ अपनी माँ से सिले रहमी कर। मोहतरम दोस्तों भाइयों, यह हदीस इस बात की दलील है कि वालदैन ख्वाह काफिर क्यों ना हो, उनसे नेकी करनी चाहिए। इसी तरह अल्लाह ताला का फरमान है, وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ إِحْسَانًا حَمَلَتْهُ أُمُّهُ كُرْهًا وَوَضَعَتْهُ كُرْهًا وَحَمَلَهُ وَفِصَالُهُ 30 شَهْرًا। हमने इंसान को हुक्म दिया कि वह अपने वालदैन से अच्छा सलूक करे, बेहतरीन सलूक करे। उसकी माँ ने मुशक्कत उठाकर उसे अपने पेट में रखा और मुशक्कत उठाकर ही जना यानी पैदा किया। उसके हमल और दूध छुड़ाने में 30 माह लग गए। याद रहे कि इस आयत मुबारका और इससे पहले दोनों आयात में अल्लाह ताला ने वालदैन से अच्छा बर्ताव करने का ताकीदी हुक्म दिया है, और ताकीदी हुक्म देने के बाद खास तौर पर वालिदा की मुशक्कत का तज़किरा किया है, वालिदा की मुशक्कत का, कि वह हमल विलादत और रज़ात के दौरान औलाद की खातिर कई कई तकलीफें बर्दाश्त करती रही है। इसलिए खुसूसन वालिदा से अच्छा बर्ताव करना चाहिए, और भी ज़रूरी ये है वालिद के साथ भी ज़रूरी है, लेकिन वालिद के हक के पहले माँ का हक लाजिम आता है। यही वजह है कि एक शख्स ने जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये सवाल किया कि ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मन अहक्कु नास बिहुस्न सहाबती, लोगों में मेरे हुस्न सहबत का, अखलाक का सबसे ज़्यादा मुस्तहिक कौन है? तो आप ने फरमाया था, उम्मुका तेरी माँ। फिर भी उसने सवाल किया दूसरी बार कि उसके बाद फिर कौन? आपने फिर फरमाया तेरी माँ। तीसरी बार उसने सवाल किया उसके बाद कौन है मेरी सोहबत का सबसे ज्यादा, मेरे मुस्तहिक कौन है? आपने फरमाया तीसरी बार भी तेरी माँ। जब उस सहाबी ने चौथी बार सवाल किया कि उसके बाद, तब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अबूक तेरा बाप। ये हदीस इस बात की दलील है कि हुस्न सलूक की सबसे ज्यादा मुस्तहिक माँ है, और माँ बाप पर मुकद्दम है, उसके बाद बाप का दर्जा आता है माँ के बाद। दोस्तों और भाइयों, हमने अभी तक सिर्फ 5 कुरानी आयात जिक्र करके यह बात साबित की है कि अल्लाह ताला के हक के बाद सबसे अहम हक वालदैन का है, माँ बाप का है। इन आयात के अलावा और कई बेशुमार आयतें हैं जो इस बात पर दलील हैं कि अल्लाह ताला के हक के बाद वालदैन का हक है, जो कि यहाँ इस दर्स के अंदर बयान करना मुमकिन नहीं है, वक्त बहुत मुख्तसर हमारे पास है। अब आइए वालदैन से हुस्न सलूक के फजाइल बयान करते हैं, उसको समाअत फरमाएं। वालदैन से नेकी करना अल्लाह रब्बुल आलमीन को महबूब, बहुत ज़्यादा महबूब है। हज़रत अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बल्कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल किया गया कि अय्युल अमली अहब्बु इलल्लाहि अज़्ज़ा वजल, यानी कौन सा अमल अल्लाह ताला के नज़दीक, अल्लाह ताला को सबसे ज़्यादा महबूब है? तो आप सल्लम ने इरशाद फरमाया, अस्सलातु अला वक्तिहा, नमाज को उसके वक्त पर यानी बर वक्त नमाज को अदा करना। हज़रत अब्दुल्लाह मसूद कहते हैं, मैंने दोबारा सवाल किया अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इस अमल के बाद अल्लाह ताला को सबसे ज्यादा बेहतरीन अच्छा अमल कौन सा लगता है, कौन सा महबूब अमल है? आपने इरशाद फरमाया, बिर्रुल वालदैन, वालदैन के साथ माँ बाप के साथ बेहतरीन तरीके से उसके साथ अच्छा बर्ताव करना, उसने सलूक करना। मैंने कहा फिर कौन सा? आपने फरमाया अल जिहादु फी सबीलिल्लाह, अल्लाह ताला के रास्ते में जिहाद करना। मोहतरम दोस्तों भाई, इस हदीस में
रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वालिदैन से नेकी करने को अल्लाह के महबूब आमाल में से एक अमल करार दिया। और ज़रा इस बात पर गौर करें कि वालिदैन के हुकूक अदा करने में ये जो चीज़ें हैं कि उनके साथ एहसान करना है, उसने सुलूक करना है, ये जिहाद से भी अफजल अमल है, जिहाद से भी अफजल अमल है। इसके बारे में मैं भी थोड़ी देर में बताता हूँ कि सहाबी कैसे आते थे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जिहाद के लिए इजाज़त मांगने, तो आप उनको लौटा देते थे। आगे बढ़ते हैं, वालिदैन की खिदमत करना भी जिहाद है, याद रखें ये चीज़। हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि एक शख्स रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जिहाद के लिए इजाज़त तलब की, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उससे पूछा, अलका अबवान, क्या तुम्हारे वालिदैन जिंदा हैं, क्या तुम्हारे वालिदैन जिंदा हैं? उसने कहा कि हाँ, वो लोग अभी जिंदा हैं। आपने फरमाया फ़फ़ी हिमा फजाहिद, फिर उन्हीं की खिदमत करके जिहाद कर। दूसरी रिवायत में हज़रत अब्दुल्लाह बिन अमर रज़ी अल्लाह फरमाते हैं कि एक शख्स नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ और उसने कहा, अबा युका अलल जिहादी वल हिजरा, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं आपसे बयात करता हूँ जिहाद और हिजरत पर, दोनों बातों पर मैं आपसे बयात करता हूँ। अत्तबगी अब्तगिल अजर मिनल्लाह, और मैं इस अमल पर अल्लाह ताला से अजर की उम्मीद रखता हूँ, जिहाद पर और हिजरत पर। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बल्कि उससे पूछा, फहल मिन वालिदैक का अहदुन हय्यु, क्या तुम्हारे माँ बाप जिंदा है या उनमें से कोई एक जिंदा है? उसने कहा हाँ, जी हाँ, दोनों जिंदा हैं। आपने फरमाया, फतब तगिल अजर मिनल्लाह, क्या तुम अल्लाह ताला से अजर की तालिब हो, उम्मीदवार हो? उसने कहा जी हाँ। आपने फरमाया, फरजी इला वालिदैक का फहसिन सुहबतहुमा, तुम उनके पास चले जाओ, यानी माँ बाप के पास चले जाओ और उनकी खिदमत के करो, उनके साथ अच्छा बर्ताव करो, और इस बात पर तुम अल्लाह ताला से अजर की उम्मीद रखो। तो इस हदीस से हमें मालूम हुआ कि वालिदैन की खिदमत करना भी एक जिहाद है और हमें इस पर जिहाद का सवाब मिलता है। तीसरी बात, वालिदैन की खिदमत करना जन्नत में ले जाने वाला अमल है। हजरत मुआविया बिन जाहिमा रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास हज़रत जाहिमा यानी मेरे वालिद साहब गए और कहने लगे, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं जिहाद करना चाहता हूँ, मैं अल्लाह के रास्ते में जिहाद करना चाहता हूँ, आपसे मशवरा लेने आया हूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, क्या तुम्हारी माँ जिंदा है? तो मेरे बाप ने कहा कि हाँ, मेरी माँ जिंदा है। आपने फरमाया, फलज़महा फइन्नल जन्नत इंद रिज्लिहा, तो माँ की खिदमत को लाजिम पकड़ो क्योंकि जन्नत माँ के कदमों के पास है। इस हदीस में पास में है, लेकिन दूसरी रिवायत में हदीस के अल्फाज इस तरह हैं, क़ाला अतैतु नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अस्तशीरुहु फिल जिहाद, कि मेरे वालिद साहब आए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हैं और जिहाद के मुतालिक आपसे सवाल किया कि मैं मशवरा ले रहा हूँ आपसे कि मैं जिहाद में जा सकता हूँ कि नहीं जा सकता। तो नबी सल्लम फरमाया, फ़क़ाला अलका अबू वालिदका, क्या तुम्हारे माँ बाप जिंदा हैं? तो कहते हैं, कुल तो नाम, उन्होंने कहा हाँ। काला अलज़मुहुमा फ़इन्नल जन्नत तहत रिज्लिहा, कि तुम अपने माँ बाप की खिदमत को लाजिम पकड़ो क्योंकि जन्नत उनकी कदमों के नीचे है, कदमों के नीचे है। मोहतरम दोस्तों और भाइयों, हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रगीमा अनफुहु रगीमा अनफुहु रगीमा अनफुहु, यानी उस शख्स की नाक खाक आलूद हो, उस शख्स की नाक खाक आलूद यानी खाक में मिट्टी में मिले, उस शख्स की नाक मिट्टी में मिले। आपने तीन बार इरशाद फरमाया, तो सहाबा ने कहा, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो कौन आदमी है जिसके बारे में आप ये बद्दुआ कर रहे हैं कि उस आदमी की नाक जो है खाक आलूद हो, और आप ये बात कई बार कह चुके हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मन अदरक वालिदैहि इंदल किबरी अहदुहुमा सुम्मलम इदखिलिल जन्ना, कि जिसने माँ बाप या दोनों में से किसी एक को उनके बुढ़ापे की उम्र में पाया हो फिर उनकी खिदमत करके जन्नत में दाखिल नहीं हुआ है, तो उस शख्स की नाक खाकालू हो, यानी उनकी खिदमत करके या उनको राजी करके जन्नत का हकदार ना बना। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा बयान करती हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, दखलतुल जन्नत, मैं जन्नत में दाखिल हुआ, फसमीतु फीहा क़िरातन,
तो मैंने उसके अंदर कुरान करीम की किरात सुनी। फकुल तो मन हादा, अल्लाह नबी कहते हैं कि मैंने सवाल किया एक कौन आदमी है जो जन्नत में किरात कर रहा है। कालू, उसे कहा गया हारिसा बिन नुमान, हारिसा बिन नुमान रजी अल्लाह अन्हु है। قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كذلكم البر كذلكم البر, नेकी इसी तरह होती है, भलाई इसी तरह होती है। और दूसरी रिवायत में है अब्दुल रज़ाक, मुसन्नफ अब्दुल रज़ाक की रिवायत में है, कहते हैं वकान अबर الناس بأمه, आप फरमाते हैं कि ये शख्स अपनी माँ के साथ बहुत ज्यादा नेकुकार था, अच्छे तरीके से माँ के साथ पेश आता था, उनकी खिदमत करता था। ये हारिसा बिन नुमान है। तो उनको क्या मिला जन्नत के अंदर कि वो जन्नत में बैठे हुए हैं अपने मुकाम पर और वहां कुरान करीम की तिलावत कर रहे हैं। सुभान अल्लाह। दोस्तों भाइयों, वालिदैन से हुस्ने सलूक करना बड़े गुनाहों का कफारा भी है। हज़रत इब्ने उमर रजी अल्लाह अन्हु, अब्दुल्ला बिन उमर रजी अल्लाह अन्हु का बयान है कि एक आदमी आया और उसने कहा ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने एक बहुत बड़ा गुनाह किया है, बहुत बड़ा गुनाह, शायद वो कबीरा गुनाहों में से, यहाँ पर उस गुनाह का तज़किरा नहीं है, मैंने एक बहुत बड़ा गुनाह किया है, तो क्या मेरी तोबा की कबूलियत की का कोई रास्ता है कि मेरी तोबा कबूल हो जाए? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, उससे नहीं पूछा कि तुमने क्या गुनाह किया है, आपने कहा क्या तुम्हारी माँ जिंदा है? तो उस सहाबी ने कहा कि हाँ मेरी माँ जिंदा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तब उसी के साथ, बल्कि उस सहाबी ने कहा, मुझसे उस गलती हो रही है, उसने कहा कि मेरी माँ जिंदा नहीं है, तो आपने सवाल किया कि क्या तेरी खाला जिंदा है? तब उसने कहा हाँ मेरी खाला जिंदा है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, जा और उसी के साथ नेकी कर, उसी के साथ एहसान कर। यानी खाला के साथ भी एहसान करके अगर माँ नहीं है तो इंसान के बड़े बड़े गुनाह माफ हो सकते हैं, क्योंकि खाला जो है वो माँ के दर्जे को है। मोहतरम दोस्तों भाई, वालदैन की रजा में अल्लाह ताला की रजा है, ये भी बात हमें हदीस से मालूम होती है। एक हदीस में है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, रिजल रब्बी तबारक व तआला फी रिजल वालदैन, रब्बे तबारक व तआला की रजामंदी वालदैन की रजामंदी में है, व सख्तुल्लाह तबारक व तआला फी सख्त वालदैन, और अल्लाह तबारक व तआला की नाराजगी माँ बाप की नाराजगी में है। इसलिए हम लोगों को, तमाम लोगों को अपने वालदैन की नाराजगी से बचना चाहिए, और हमें कुछ ऐसा अच्छा अमल करना चाहिए जिससे हमारे माँ बाप हमसे खुश रहें, क्योंकि जब माँ बाप खुश रहेंगे तो अल्लाह तबारक व तआला हमसे खुश रहेगा, जब वालदैन नाराज रहेंगे तो अल्लाह तबारक व तआला हमसे नाराज रहेगा। और हमें किसी कीमत पर नहीं चाहते कि अल्लाह ताला हम लोगों से नाराज रहे, कोई नहीं चाहता है। और दुनिया का मामला क्या है कि लोग सालों साल महीने महीने, बहुत से ऐसे वाकयात हैं कि वालदैन से बात भी नहीं करते, कहीं जमीन का मामला हुआ, भाइयों में झगड़ा हो गया, घर और प्रॉपर्टी के मामले में झगड़ा हुआ, तो भाई भाई के झगड़े में वालदैन किसी की तरफ साइड ले लेते हैं, तो वहां भी लोग अपने माँ बाप से जिंदगी भर या तो कहें या साल हर साल कहें बात भी नहीं करते, क्योंकि बिल्कुल सही नहीं है। वालदैन से बात करनी चाहिए और उनके शान में कोई गुस्ताखी नहीं करनी चाहिए। हो सकता है कि आपके बात करने से वालदैन नरम पड़ जाएं और आप सबको एक तरह से देखें कि हाँ सब मेरे बेटे, सब वालदैन बराबर हैं। हो सकता है कि आपकी और हमारी कोताही हो कि हम वालदैन से बात नहीं कर रहे हैं, उन्हें कड़ी जली सुना रहे हैं, उनको बुरा भला कह रहे हैं, तो हो सकता है कि वो हमसे दूर हो गए। तो इंसानों को अपने अंदर देखना चाहिए कि शायद हमारी गलती होगी इसमें, फिर भी अगर वालदैन की गलती है तो उनसे बात करें, उनकी खिदमत करें और उनके शान में कोई उल्टी सीधी बातें ना कहें। मोहतरम दोस्तों भाई, वालदैन से बदसलूकी करने वाला इंसान अल्लाह ताला की नज़र में और से महरूम हो जाता है और जन्नत से भी महरूम हो जाता है। हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं, उनसे रिवायत है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सलासतुन ला यंज़ुरुल्लाहु इलैहिम यौमल क़ियामा, तीन ऐसे अशख़ास होंगे जो क़ियामत जिसकी तरफ अल्लाह ताला क़ियामत के दिन देखेगा भी नहीं। और वो कौन लोग होंगे? सबसे पहले अल आक़ु लि वालिदैही, वालिदैन की नाफरमानी करने वाला, तीन अशख़ास कि जब क़ियामत का दिन होगा तमाम लोग जमा होंगे वहां, अल्लाह ताला उनकी तरफ देखेगा भी नहीं और जन्नत में दाखिल भी नहीं करेगा। वो कौन से लोग होंगे? अल आक़ु लि वालिदैही, वालिदैन की नाफरमानी करने वाला, वो मुदमिनुल खमर, हमेशा शराब पीने वाला, हमेशा शराब में मस्त रहने वाला, वल मन्नानु अताहु, और अगर किसी के ऊपर किसी ने एहसान कर दिया है तो उसको बताने वाला कि भैया मैंने तेरे पर एहसान ही किया था, एहसान जताने वाला। अगर इन तीनों की तौबा करने से पहले मौत आ गई तो फिर वो जन्नत में दाखिल नहीं होंगे,
وَثَلَاثَةٌ لَا يَدْخُلُونَ الْجَنَّةَ الْعَاقُّ لِوَالِدَيْهِ وَالدَّيُّوسُ وَالرَّجِلَةُ। और हदीस के अल्फाज आगे हैं कि तीन ही आदमी जन्नत में दाखिल नहीं होंगे, उसमें पहला आदमी तो वही है जो अपने वालदेन का नाफरमान हो, दूसरा आदमी दयूस है कि जिसके घर में कोई बुराई हो रही है, शरीयत के खिलाफ कोई बात हो रही है, कोई काम हो रहा है, या उसके माँ बहन के साथ कोई उठ बैठ रहा है। असल में दयूस रहते ही उसे हैं कि उसके घर में कोई गैर मर्द आता है, दिन गुजारता है, वक्त गुजारता है, और कोई आदमी उसको देख कर कुछ कहता नहीं है, उसी इंसान को दयूस कहा जाता है शरीयत में। तो उसके अंदर घर के अंदर बुराई हो रही हो और उस बुराई पर वो अपनी जुबान नहीं खोल रहा है, टोकता नहीं है, तो ऐसा आदमी जन्नत में नहीं जाएगा। और तीसरा वो आदमी है वो रजिल है, तो तीसरा वो कतर रहमी करने वाला, सिला रहमी तोड़ने वाला। तो अगर ऐसा आदमी भी सिला रहमी तोड़ने वाला अगर मर गया, तौबा नहीं किया, तो जन्नत में नहीं बल्कि जहन्नम में जाएगा। अल्लाह ताला हमें इन खतरों से बचाए। मोहतरम दोस्त और भाई, वालदेन की नाफरमान पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लानत भी है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसे अशख़ास पर लानत भेजी है। हदीस के अल्फाज हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिंबर पर चढ़े, आपने कहा आमीन, आप और ऊपर गए मिंबर पर, फिर आपने कहा आमीन, तीसरे मिंबर पर गए, आपने कहा आमीन, सहाबा ने सवाल किया, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप मिंबर पर चढ़ते गए और आपने तीन बार कहा आमीन आमीन आमीन, इसकी क्या वजह है, किस बात पर आपने आमीन कहा? आमीन तो तब कहा जाता है ना जब कोई बात हो, उसके बाद में लोग आमीन कहें, यानी मेरी तरफ से भी वही। लेकिन सहाबा ने कहा अल्लाह के नबी आप तीन बार आमीन बोले हैं, किस वजह से बोले हैं? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मेरे पास जिब्रील सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए थे, उन्होंने कहा तो मैंने किया। उसमें ये बात है कि उन्होंने कहा कि कोई आदमी रमजान नहीं बल्कि कोई आदमी अपने माँ बाप को पाए बुढ़ापे की उम्र में और उनकी खिदमत ना करे और उसी वक्त उसकी मौत हो जाए, जहन्नम में चला जाए, और अल्लाह तबारक व तआला उसको जहन्नम से ना निकालें, तो हजबिल कहते हैं कि मैं बद्दुआ करता हूँ उसके लिए कि अल्लाह ताला उसके ऊपर जन्नत को हराम कर दे और हमेशा जहन्नम में रहे। आप कहिए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आमीन, तो आपने आमीन कहा। उसके बाद हजबिल ने कहा कि एक आदमी रमज़ान का महीना पाता है और रमज़ान के महीने में उसकी मगफरत नहीं होती है, वो अच्छा अमल नहीं करता है, बुरा अमल कर रहा है, फिर उसकी मौत हो गई, जहन्नम में चला गया, अल्लाह ने उसको नहीं निकाला, तो मैं उसके लिए बद्दुआ करता हूँ कि वो हमेशा जहन्नम में ही रहे। आप कहें मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आमीन, तो मैंने कहा आमीन। और तीसरी बात यह है कि अगर आपका तस्करा हो रहा है और आपके तस्करे के साथ आपका जब नाम आए और उस पर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आदमी ना बोले और आदमी का इंतकाल हो वो जहन्नम में चला जाए और अल्लाह ताला उसको जहन्नम से ना निकाले, तो मैं बद्दुआ देता हूँ कि वो आदमी हमेशा जहन्नम में रहे। आप कहिए आमीन, आप कहते हैं कि मैंने कहा आमीन, यानी वालदेन की नाफरमानी करने वाला और रमजान मुबारक का महीना पा करके अपनी मगफरत न करवाने वाला, और तीसरा वो आदमी जो आप सल्लम का तस्करा आए, आपका नाम आए, तो उस पर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप पर दुरूद न भेजने वाला। इन तीन आदमियों के बारे में आप सल्लम ने बद्दुआ की और आपने ये आमीन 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 कहा। मोहतरम दोस्तों और भाइयों, वालदेन के नाफरमान का कोई नेक अमल उसके लिए फायदा मंद नहीं। हजरत अमर बिन मर्रा अल जुहनी रजी अल्लाह कहते हैं कि एक शख्स नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ और कहने लगा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद बरहक नहीं और आप अल्लाह के रसूल हैं, आप अल्लाह के रसूल हैं, मैं पांच नमाजें पढ़ूंगा, अपने माँ बाप की अपने माल की ज़कात दूंगा, रमज़ान के रोज़े रखूंगा। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी दो उंगलियाँ उठाकर फरमाया मन मात अला हादा काना मअ नबीइना वस्सिद्दीकीना वश्शुहदा यौमल क़ियामति मा लम युअक्क लिवालिदैही। जिस शख्स की मौत इसी पर आएगी, यानी अल्लाह ताला की इबादत करेगा, मेरे नबी होने की गवाही देगा, नमाज अदा करेगा, ज़कात देगा, रमज़ान के रोज़े रखेगा, जिस शख्स की मौत इन हालात में आ जाएगी, वह क़ियामत के रोज़ नबियों सिद्दीकों और शहीदों के साथ होगा, बशर्ते की उसने वालदेन की नाफरमानी और उनसे बदसलूकी ना की। देखिए यहाँ शर्त लगाई गई है। इस हदीस में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो बशारत सुनाई कि जो शख्स इन आमाल पर मरेगा उसे नबियों अंबिया सिद्दीकीन और शहदा के साथ का साथ नसीब होगा, उसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बात के साथ मशरूत कर दिया है
कि वह वालदैन की नाफरमानी ना करे, यानी अगर वह उनकी नाफरमानी और उनसे बदसलूकी का इर्तकाब करता होगा तो उसका कोई नेक अमल उसके लिए फायदेमंद सूदमंद नहीं होगा। इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि वालदैन से बदसलूकी करना कितना बड़ा बुरा अमल है कि उसकी वजह से नेक अमल कोई भी हो, नेक अमल अब इससे बड़ा अमल कौन हो सकता है, कोई भी नेक अमल हो बर्बाद हो जाता है। अल्लाह तबारक व तआला हम तमाम लोगों से हो ऐसे अमल अंजाम देने की तौफीक अता फरमाए जिससे हमारा रब राजी हो, हमारे वालदैन राजी हो, और हमारे हमें जब मौत आए तो ईमान इस्लाम पर आए, और बल्कि जब हमारा खात्मा हो जाए तो हमें नबियों सिद्दीकों और शहदा के साथ उठाया जाए। मोहतरम दोस्तों भाइयों, आज के दर्स में इतना ही। अल्लाह तबारक तआला हम तमाम लोगों को वालदैन की खिदमत करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सुभानक अल्लाहुम्मा बिहम्दिक अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक।